वो पहला वीडियो से कट हो गया था, वो भी देखेंगे इसका। देखो सेम मॉडल है, ये देखो हमने सारे के सारे लगा दिया, ये भी लगाया, देखिए ये भी लगाया। इसका हम टेस्ट कर लेते पहले। सबसे पहला नंबर पिन ये वाला है ना, यहाँ से यहाँ, ठीक है। ये जो ये वाला दिख रहा है ना, ये वाला, ये इस साइड का 5वां नंबर पिन है, और ये 6वां नंबर, और ये दूसरा, और ये तीसरा, और ये 6वां नंबर ग्राउंड है। सब ठीक है। इसका ये देखिए जो वायर लगा है ना, पहला वाला प्लस पॉइंट इधर, दूसरा इधर, तीसरा इधर, चौथा खाली, 5वां नंबर ग्राउंड वाला, ग्राउंड में लगा है। ठीक है, वीडियो कट हो या फिर दूसरा वीडियो बनाएंगे इसमें। चलो उसका सिम डाल के चेक करते हैं। देखिए जियो आया नेटवर्क, जियो का नेटवर्क आया ना, वोल्टे आया। इसका चार्जिंग भी चेक कर लेते हैं। चार्जिंग आया, उसका चार्जिंग आया, नेटवर्क आया, दोनों काम कर रहे थे, अभी हो गया।